हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों देखिए, ये वाला जो किट है, ठीक है, ये जो है ओरिजिनल पीसीबी है, ठीक है, बहुत बड़ा। देखिए इसमें फॉल्ट ये है कि ये जो है टिक टिक साउंड कर रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मैं जो है पावर जो है एसी इन करता हूँ, ठीक है, देखता हूँ क्या है। तो देखिए ये वाला है, ठीक है, प्रॉक्स। दोस्तों देखिए हमारा जो है पावर लाइट भी नहीं जल रहा है, ठीक है। देखिए दोस्तों, ये जो है आवाज़ कर रहा है, ठीक है, आवाज़ जो है आप जो है सुन पा रहे होंगे, टिक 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 कर रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इसमें जो है फॉल्ट क्या है, ठीक है। मैं जो है पावर को जो है निकाल देता हूँ, ठीक है। दोस्तों इस केस में क्या होगा, हमारा जो ये कैपेसिटर है, ठीक है, ये जो है चार्ज है, फुल्ली चार्ज है, ठीक है, क्योंकि हमारा जो है पावर जो है डिस्चार्ज नहीं हुआ, ठीक है। तो चलिए इसको जो है डिस्चार्ज करते हैं। देखिए दोस्तों, ये देखिए कितना जम से आवाज़ किया, ठीक है। ये जो है पूरा जो है स्टोर करके रख लिया था, ठीक है, चार्ज को। क्योंकि दोस्तों जब भी मतलब आपका जो है पावर लाइट जो है ग्लो ना हो, ये वाला, ठीक है, आउटपुट सेक्शन आपका जो है फॉल्ट हो, तो आउटपुट सेक्शन जो है अगर फॉल्ट होगा तो दोस्तों इधर का जो है पूरा वोल्टेज जो है ड्रॉप हो जाएगा, कुछ भी वोल्टेज जो है नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या जो है इसमें शॉर्ट है, ठीक है। मैं दोस्तों देखिए, ये जो मेरा प्रॉक्स है, देखिए मीटर का, इसको मैं जो है ग्राउंड कर दिया हूँ, ठीक है। चलिए जो है अब मल्टीमीटर को हम जो है रखते हैं, ठीक है। मल्टीमीटर से जो है बारी बारी से चेक करते हैं कि फॉल्ट क्या है। दोस्तों देखिए ये हमारा कंटिन्यूटी मोड शो कर रहा है, ठीक है। देखिए कि दोस्तों मीटर को मैं अच्छे से रख देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको भी अच्छे से दिखे। दोस्तों देखिए मैं जो है दोनों टर्मिनल को शॉर्ट कर रहा हूँ, बज रहा है, ठीक है। अब दोस्तों इस केस में क्या देखेंगे हम, जो है आउटपुट जो है ये वाला को देखते हैं, ठीक है। ये जो हमारा डायोड है, ठीक है, तो डायोड का देखिए दोस्तों, इस पार भी जो है शॉर्ट शो कर रहा है, इस पार भी शॉर्ट है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो है हमारा ये शॉर्ट हो सकता है, ठीक है। हमारा जो है 110 का जो है डायोड है, ठीक है। दोस्तों चलिए दूसरा देखते हैं। ये डायोड ये जो है शॉर्ट होने का रीज़न जो है कुछ और भी रहता है दोस्तों। आउटपुट जो ये जो है ट्रांजिस्टर, ठीक है, देखिए ये वाला जो ट्रांजिस्टर है, ये शॉर्ट होने से भी मतलब ये जो है शॉर्ट शो करेगा, ठीक है। अगर ये शॉर्ट है फिर भी ये शॉर्ट शो करेगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो बीच वाला टर्मिनल है, इसमें देखिए रीडिंग 25 ओम दिखा रहा है, ये भी जो है शॉर्ट शो कर रहा है, ठीक है, शॉर्ट है मतलब, ठीक है। ये देखिए ये वाला भी, ये वाला भी। दोस्तों ये दोनों टर्मिनल तो शॉर्ट रहता है, लेकिन ये वाला दिखा रहा है, ये जो है हमारा रॉन्ग है, ठीक है। दोस्तों ये वाला जो है हमारा रीडिंग शो करना चाहिए, तब जाके हमको फाइंड करना है कि ये जो है सही है, ठीक है। अगर ये जो है अभी शॉर्ट शो कर रहा है तो ये हमारा जो है फॉल्ट है, ठीक है। हम जो है डायोड को पहले ना चेंज करके क्या करेंगे, ये जो ट्रांजिस्टर इसको हम जो है बाहर निकाल कर जो चेक करेंगे कि हमारा ये जो है फॉल्ट तो नहीं है, ठीक है। चलिए दोस्तों मैं उसको जो है बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है। दोस्तों देखिए मैं जो ये ट्रांजिस्टर को जो है निकाल चुका हूँ, ठीक है। चलिए जो है मैं इसका जो है तीनों लेग को चेक करता हूँ, ठीक है। पहले क्या करूँगा दोस्तों, मैं डायोड को चेक करूँगा, ठीक है। ये जो हमारा जो है 110 का जो है डायोड जो है शॉर्ट शो कर रहा था, ये वाला। दोस्तों देखिए ये वाला हमारा जो है अभी शॉर्ट शो कर रहा है, ठीक है। इसका आउटपुट वाला देखिए दोस्तों, देखिए ये जो है हमारा कुछ भी शो नहीं कर रहा है, मतलब पहले क्या था, ये दोनों जो है शॉर्ट शो कर रहा था, ठीक है। दोस्तों ये वाला टर्मिनल पे देखिए, ये वाला जो है हमारा जो है शॉर्ट हो गया था, ठीक है, जब ट्रांजिस्टर लगा था उस केस में, ठीक है। दोस्तों देखिए ये जो ट्रांजिस्टर हमारा तीनों टर्मिनल पे, देखिए दोस्तों तीनों टर्मिनल पे जो है ये बीप साउंड शो कर रहा है, ठीक है, मतलब ये हमारा ख़राब हो चुका है, ठीक है। चलिए दोस्तों इसका जो है नंबर देख लेते हैं, क्या नंबर है, ठीक है। दोस्तों देखिए 1803 है, ठीक है, और DHI लिखा है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे पास 1803 का FX है, ठीक है। देखिए ये वाला है, देखिए हम मेरे पास, ठीक है, 1803 DFX, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, 1803 DHI, ठीक है, DFX है, ठीक है, ये वाला। तो चलिए हम क्या करते हैं, ये वाला को जो है मैं इसमें लगाता हूँ, ठीक है, फिर देखते हैं हमारा जो है शॉर्ट है कि कुछ, या पूरा साउंड जो है ख़त्म हो गया, ठीक है। हमारा टीवी जो है चालू होता है कि नहीं होता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं इसको जो है फटाफट लगा लेता हूँ।
तो दोस्तों देखिए, मैं जो है नया HTR जो है लगा चुका हूँ इसमें। HT जो स्टार्ट करने वाला जो ट्रांजिस्टर लगता है 1803 का, ठीक है दोस्तों। मैं पावर जो है इन कर दिया हूँ। हमारा देखिए सामने वाला टीवी पे देखिए, मतलब मैं योग कोयल को नहीं कनेक्ट किया हूँ तो एक छोटा सा बिंदी दिखा रहा है, ठीक है। इसका मतलब यह है कि मतलब वो हमारा जो है सेट जो है HT जो है ऑन हो गया है, ठीक है। हमारा जो टिक टिक साउंड का प्रॉब्लम था वो जो है दूर हो गया है, ठीक है। देखिए हमारा जो पावर लाइट भी यहाँ पे ग्लो हो रहा है दोस्तों। देखिए मैं इसमें मतलब 180 पिन को, आप 180 पिन को देखिए, मैं जो है यहाँ पे टच करता हूँ। देखिए हमारा जो है 180 पिन जो है 174 वोल्टेज शो कर रहा है, ठीक है। मतलब 180 के करीब ही है, तो इसका मतलब है कि हमारा जो आउटपुट सेक्शन जो है सही से जो है रीडिंग शो कर रहा है, मतलब सही वोल्टेज जो है आउट कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों मैं जो है अभी योग कोयल को कनेक्ट नहीं किया हूँ, इसलिए छोटा सा बिंदी दिखा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आज का हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।